क्या ये अंकल भी प्रेग्नेंट है मॉम? नहीं नहीं बच्चे, मैं प्रेग्नेंट नहीं हूँ, मेरी बीवी प्रेग्नेंट है, उसे बच्चा होने वाला है, वो माँ बनने वाली है। मैं माँ किसकी वजह से बनने वाली हूँ? किसकी वजह से? मेरी वजह से। ये बताइए आखिर ये सब हुआ कैसे? ये 3 महीने पुरानी बात है और ये एक लंबी कहानी है। तो सुनाओ ना। उस दिन मैं नशे में था और मेरा खुद पर कोई काबू नहीं था, इसीलिए ये सब हुआ। तुम्हें ये सब किसी को बताने की जरूरत नहीं। तुम्हें ये सब सुनने की जरूरत नहीं। ओके।